सो हेलो गाइज, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। गाइज रेडमी नोट 10 के अंदर जो MIUI 13.0.2.0 अपडेट है, इस अपडेट के बाद ये जो डिवाइस है गाइज पूरे तरीके से हैंग कर रहा है, लैग कर रहा है। तो गाइज बहुत सारे कमेंट आप लोग के आ रहे थे कि हमारा जो डिवाइस है वो वीडियो के अंदर, यूट्यूब के अंदर लैग कर रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रही है। गाइज बहुत सारी आपने प्रॉब्लम्स बताई, तो गाइज इन सभी प्रॉब्लम्स के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। हैंगिंग प्रॉब्लम के बारे में, लैग प्रॉब्लम के बारे में। जी हाँ गाइज, आप देख सकते हैं हमारा जो डिवाइस 10S है 13.0.2.0 पर रन कर रहा है एकदम बढ़िया तरीके से। लेकिन गाइज उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं, क्योंकि ये फ़ोन है वो लेग कर रहा है। मेरा फ़ोन भी लेग कर रहा था, लेकिन अभी ये बहुत कम लेग कर रहा है। मैंने इसके अंदर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को यूज़ किया है। चलिए गाइज आपको बताने वाला हूँ। गाइज सबसे पहले आप लोग क्या करना है, जी गाइज आपका फ़ोन यदि हीट होता है तो गाइज इसके लिए हम लोग अलग वीडियो लेके आएंगे। लेकिन गाइज हैंग होता है तो ये वीडियो आप जरूर देखिए एंड तक। और गाइज आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें, ताकि आपको ऐसे नए वीडियोज़ देखने को मिलते रहें। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले आपके फ़ोन के अंदर क्या करना है, आपको दोस्तों चेक करना है कि आपके फ़ोन का स्टोरेज कितना है। जी हाँ गाइज, मेरे फाइल मैनेजर के अंदर मैं आपको चेक कराता हूँ। मेरा जो स्टोरेज है वो गाइज देखिए, मेरे फ़ोन का 50% स्टोरेज भरा हुआ है, 50% खाली है। जी हाँ गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना कम स्टोरेज है दोस्तों मेरे फ़ोन के अंदर। तो गाइज आपको क्या करना है, आपको आपके फ़ोन के अंदर स्टोरेज को कम रखना है। स्टोरेज कम रखने से गाइज आपके फ़ोन के जो डाटा है वो ईजिली रन हो पाते हैं। और गाइज उसके बाद आपके फ़ोन के अंदर जो हैंगिंग प्रॉब्लम है, लैग प्रॉब्लम है, थोड़ी कम होती है। उसके बाद गाइज अगली टिप्स ये है कि गाइज आपको दिन में 2 या 3 बार गाइज आपको सिक्योरिटी के अंदर आना है। और गाइज यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, क्लीनर, बूस्ट स्पीड, यहाँ पर गाइज ऑप्टिमाइज, स्कैन, सिक्योरिटी, ये सब दोस्तों आपको दिन में 2 या 3 बार एक बार जरूर चेक करना है। जिससे क्या दोस्तों आपकी जो क्लियर हो जाती है, जो कैश फाइल होती है। और गाइज इसके साथ आपके जो दोस्तों पैकेज होते हैं कुछ दोस्तों जो कि आपके काम के नहीं होते हैं, वो गए जहाँ पर क्या होते हैं क्लीन अप हो जाते हैं। जिससे गए आपकी जो क्रैश फाइल है क्लीन अप होने से आपका फ़ोन है वो गए जहाँ पर आपका ट्रेस साइज देखिए इतना, यहाँ पर 1.26 GB आ चुका है। तो ये इतना क्लियर होगा तो मेरा डिवाइस अच्छी तरीके से और वर्क करेगा। अब मैं क्लियर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो बैक चली जाएगी या फिर कट जाएगी। उसके बाद गए जहाँ पर नेक्स्ट आपको एक काम करना है, आपके फ़ोन के अंदर जैसे आप किसी एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो गैस आप उसको यूज़ करने के बाद क्या करें, आप इसका रिस्ट्रिक्ट पे डाटा डाल दें। जी गए जहाँ पर देखिए मैंने बहुत सारे एप्लीकेशन के डाटा रिस्ट्रिक्ट पे डाल रखे, क्योंकि मैं इनके जो नेटवर्क है इनका मैंने नेटवर्क का कनेक्शन नहीं दे रखा। क्या होता है आप यदि इनको नेटवर्क कनेक्शन देते हैं तो ये डिवाइस आपके फ़ोन के अंदर बार बार चेक करते रहते हैं, एड्स वगैरह भी आते रहते हैं। तो गए जिस कारण से आपका फ़ोन यहाँ पर हैंग करता है। उसके बाद गए नेक्स्ट यहाँ पर आना आपको सेटिंग के अंदर। और गए जहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करने पर गए आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो कि दोस्तों प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन का। यहाँ पर गए आपको एक ऑप्शन मिलेगा लोकेशन का। यहाँ से गाइज आप चेक कर सकते हैं कि आपने कौन कौन सी एप्लीकेशन को लोकेशन की परमिशन दे रखी है। तो गाइज लोकेशन की परमिशन ऊपर से कंट्रोल सेंटर से भी बंद रखी है, और गाइज यहाँ पर से यानी आपने जो भी एप्लीकेशन को दे रखी है उनकी भी गाइज यहाँ पर डोंट अलाउ रखी है। इससे क्या होता है गाइज आपका फ़ोन बार बार लोकेशन चेक नहीं कर पाता है, और गाइज आपके फ़ोन के अंदर बैटरी भी ऑप्टिमाइज रहती है, और गाइज आपका फ़ोन हैंग भी नहीं होता है। उसके बाद गाइज यहाँ पर नेक्स्ट जो प्रॉब्लम हो गई यहाँ पर ये है कि आपके फ़ोन के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है डाटा स्टोरेज कम रखिए। मेरे फ़ोन के अंदर देखिए बिल्कुल कम स्टोरेज है। जी हाँ गाइज, मेरे फ़ोन के अंदर मैं BGMI को डिलीट कर दूँ तो बिल्कुल भी कम स्टोरेज हो जाएगा। लेकिन मैं BGMI को आपके लिए लेके आया था, आपके लिए भी यहाँ पर रिव्यू के लिए लेके आया था। तो गाइज मैं अभी इसको डिलीट नहीं कर पा रहा हूँ, आगे भी कोई और अपडेट आएंगे तो काम आएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर अब दोस्तों इसके अंदर देखिए मेरा डाटा एकदम क्लियर है। आप अपने फ़ोन का डाटा क्लियर रखिए। अभी गाइज आपका फ़ोन ज़्यादा हीट या फिर ज़्यादा हीट है उस टाइम आपको फ़ोन ले करेगा, उस टाइम आपको हीटिंग इशू को मैनेज करना है। यानी कि जिसको गीला कपड़ा देके इसको हीटिंग इशू को कम कर लेना है। उसके बाद गैस आपका फ़ोन ज़्यादा यहाँ पर बहुत ज़्यादा लैग कर रहा है तो इसके लिए आपको गैस यहाँ पर बटन को दबाना है, यहाँ पर लॉक वाले को। और गैस रिबूट का ऑप्शन आ चुका है, आपको दोस्तों एक बार आपके फ़ोन को रिबूट कर लेना है। जैसे आप रिबूट करेंगे आपके फ़ोन के जो पूरे यहाँ पर पार्ट है वो गैस ऑटोमेटिकली बढ़िया तरीके से काम करने लगेंगे, और गैस अच्छी तरीके से फिर वर्क होगा। इस कारण दोस्तों आपका फ़ोन है वो हैंग नहीं होगा। तो गैस इन कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स को यूज़ कीजिए, उसके बाद गैस आपके फ़ोन के अंदर हैंगिंग प्रॉब्लम कम हो सकती है। लेकिन गैस यदि अपडेट के थ्रू ये प्रॉब्लम हुई तो गैस अपडेट के थ्रू ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अभी गैस आप इन टिप्स एंड ट्रिक्स को यूज़ कीजिए। मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरे फ़ोन के अंदर हैंग प्रॉब्लम बहुत कम है। अभी गैस आपको नेक्स्ट यहाँ पर वीडियोज़ के अंदर फ्री फायर का रिव्यू देखना है या फिर नहीं, कमेंट जरूर करना। मैंने एक पोल भी क्रिएट किया हुआ है, वहाँ पर गैस जाकर आप वोट जरूर करना। चलिए गैस अगले वीडियो में मिलता हूँ ऐसे ही नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए। और गैस डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, जो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसको जाकर जरूर ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर गैस आपको जो भी नई इन्फॉर्मेशन जैसे भी आती है तो आपको डाल दी जाती है। तो गैस जरूर ज्वाइन कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू।